চলো যাওয়া যাক বাড়িতে। তো সাউন্ড ক্লিয়ার আসছে কিনা সেটা আমাকে জানিয়ে অবশ্যই। ক্র্যাকেলস দেখেছো? ক্র্যাকেলস, এর ক্র্যাকেলস একটা আলাদাই। ও ভাই, যেন বোম পড়ছে। রকেট ভাই, রকেট, মাথা নষ্ট। अच्छा अलग ही फीलिंग्स है भाई, अलग ही फीलिंग्स। जिसके पास ये मशीन है ना भाई, बस वही जानता है। क्या क्या कहना कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? कोई भी 650 ले लो, अगर 4 सिलेंडर हो तो बहुत ही अच्छा। 2 सिलेंडर है, रॉयल एनफील्ड के जीटी ले लो, इंटरसेप्टर ले लो, सुपर मेटियर, जो भी है पहले ख़रीद लो, उसके बाद साइलेंसर लगा लो, बस बहुत ही मज़ा है भाई, बेहतरीन। इसका जो फीलिंग्स है ना, ये सबसे अलग है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। इससे जो साउंड निकलता है ना, वो हार्ले की तरह, सच में इंडियन हार्ले। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। क्रैकेल्स, क्रैकेल्स, ओ भाई, ओ भाई। रिएक्शन देख रहे हैं ना, सब इसकी आवाज में कुछ है भाई, कुछ है। बात तो सही है कैमरा एंगल सही है तो कमेंट करके बताना। दो ब्लॉग किया है तो उसके अंदर कैमरा एंगल सही नहीं था। वीडियो में कैमरा एंगल सही है तो बताना, ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। ठीक है, समझ गया। ओ भाई, इसका जो क्रैकेल्स है भाई, लाजवाब लाजवाब। ये क्या भाई, इतना धुआं, बहुत ही धुआं है। बहुत ही क्रैकेल्स, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये सुनकर ना दिल को एक ठंडक मिलता है, बहुत सुकून आता है जो क्रैकेल्स है। और लोगों का रिएक्शन तो है ही, उसके ऊपर अलग